आपने अपने आसपास ऐसे लोगों को जरूर देखा होगा जो कि नींद में खर्राटे लेते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक पूरी दुनिया में लगभग 24% एडल्ट महिलाएं और 40% एडल्ट पुरुष खर्राटे लेते हैं। बच्चों में भी खर्राटों की समस्या होती है। आमतौर पर ऐसी धारणा है कि अगर कोई व्यक्ति सोते समय खर्राटे लेता है तो उसे नींद अच्छी आती है, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। खर्राटे लेने वाले लोगों में हार्ट डिजीज, डायबिटीज, साइनस, थायराइड बीमारियों का खतरा रहता है। इसलिए खर्राटे से छुटकारा पाने के लिए आप इन तरीकों का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे खाना खाने के बाद तुरंत ना लेटिए, कुछ देर जरूर टहले, वजन ज्यादा है तो उसे कम करें, सिगरेट और शराब से दूरी बनाएं, बिस्तर पर जाने से पहले अपनी नोज क्लीन करें, पीठ के बल सोने के बजाय करवट लेकर सोएं।